गाइस वीडियो को पूरा देखेंगे तो फिर समझ आएगी। ये देखें भाई का दिमाग। ये भाई ने एक कॉर्नर को राउंड किया भाई। कॉर्नर को राउंड करने के लिए ये डिग्री बनाई है। ये डिग्री बना रहा है भाई। देखें भाई, वीडियो को पूरा देखें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें भाई। इसको कहते हैं दिमाग भाई। यह दिमाग का काम है, आइडिया का काम है भाई। बिना दिमाग के कोई काम नहीं होता। ये देखें कॉर्नर को कैसे राउंड कर दिया है, बराबर राइट एंगल आया भाई, 45 डिग्री।